हाय कनिका, कैसी है यार? यार नींद ठीक से नहीं हुई है। पूरी रात बार बार खांसी आ रही थी। मैं तो परेशान ही हो गई हूँ। क्या करूँ, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। अरे बाबा, तेरे पास कोफोल च्यूएबल टैबलेट्स नहीं है क्या? वेट, मैं अभी अमेजोन लिंक सेंड करती हूँ। वाओ, इसके तो 3000 प्लस रिव्यूज और 4.3 स्टार्स की रेटिंग। अभी ऑर्डर करती हूँ। कोफोल चुएबल टैबलेट्स आर 100% आयुर्वेदिक एंड शुगर फ्री। इसको खाने से गले की खराश में आराम मिला है और खांसी भी कम हो गई है। मुझे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगा। बाकी टैबलेट जैसे ये जीभ ब्लैक भी नहीं करती। ये छोटी टैबलेट तो मुझे बहुत ही इफेक्टिव लगी। आज रात को नो खांसी, बस पीसफुल स्लीप। आप भी आज ही ट्राई करिए कोफोल चुएबल टैबलेट्स।